बात करने वाला हूँ एलजी की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में। टॉप लोड आएगी ये वॉशिंग मशीन, फुली ऑटोमेटिक रहेगी। इसके फीचर के बारे में चलिए जानते हैं, रिव्यू क्या है इसका मशीन का। तो चलिए देखते हैं। इस मशीन में आपको सबसे पहले 10 ईयर मोटर वारंटी मिल रही है। इसके अंदर जो मोटर मिल रही है स्मार्ट इन्वर्टर मोटर है। 10 ईयर मोटर वारंटी और 2 ईयर कंप्लीट वारंटी के साथ में आ रही है। अब स्मार्ट इन्वर्टर होने की वजह से इसकी जो पावर कंजप्शन रहेगी वॉशिंग मशीन की 35% एनर्जी सेविंग वॉशिंग मशीन में रहेगा। प्लस मैं इसके फीचर की बात करता हूँ तो इसमें आपको स्मार्ट क्लोजिंग डोर मिल रहा है, जो कि आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक नीचे की तरफ आता है। इसका बेनिफिट है कि आपका जो हाथ कई बार होता है ध्यान नहीं रहता तो इंजरी के चांस नहीं रहेंगे। यह टफन ग्लास है, कोई नॉर्मल ग्लास नहीं आता है इस मशीन में, ये टफन ग्लास में है। तो इसकी सेफ्टी भी है, ब्रेकेबल नहीं होता ये इतनी जल्दी। ये देख सकते हैं आप स्मार्ट क्लोजिंग डोर के साथ में आ रहा। अब मैं बात करता हूँ इसके पैनल की। तो जो ये पैनल आप फ्रंट में देख रहे हैं, कुछ लोग बोलते हैं कि सर जैसे कपड़ों को वॉश करते हैं अगर निकालेंगे इधर तो ये जो पैनल होता है इसमें वाटर जाने की वजह से ख़राब हो जाता है। तो मैं बात करता हूँ इस पैनल की। ये आपका वाटरप्रूफ पैनल के साथ में आ रहा है, 100% वाटरप्रूफ पैनल आएगा। प्लस आप देख सकते हैं टर्बो ड्रम विद इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ में। टर्बो ड्रम विद इन्वर्टर टेक्नोलॉजी होता क्या है, ये जो आप ड्रम देख रहे हैं अंदर के पल्सेटर जो दिया हुआ है ये क्लॉक वर्क करेगा, और जो साइड का ड्रम होता है ये एंटी क्लॉक वर्क करता है। तो अपोजिट डायरेक्शन में क्लॉक होते हैं जिससे कि वॉशिंग क्वालिटी कपड़ों में बेटर मिलती है। प्लस आप ड्रम के अंदर देखेंगे तो ये देख सकते हैं, आप ड्रम के अंदर देख सकते हैं ये जो साइड में आप देख रहे हैं 3 पल्सेटर है, ये 2 3 प्लस ये दिया हुआ ये होल, छोटे छोटे जो आप होल्स देख रहे हैं इधर जो होता है पानी का प्रेशर आता है ऊपर की तरफ तो बबल जनरेट होते हैं हल्के सर्कल टाइप के। तो जिससे क्या होता है कपड़े आपके पूरी तरीके से ड्रम में मूवमेंट हो जाते हैं, तो वॉशिंग क्वालिटी आपको बेटर मिलती है इस ड्रम के अंदर। प्लस ये आप साइड में देख रहे हैं ये जो चीज़ दी हुई है स्क्रबिंग के लिए दी हुई होती है। और ये जो बड़े होल्स आप देख रहे हैं मशीन के अंदर, इसका बेनिफिट क्या होता है, जब भी हम कपड़ों को स्पिन करते हैं तो ये होल्स होते हैं इधर से एयर फास्ट आती है जिससे स्पिनिंग टाइमिंग कम लगती है और कपड़े हमारे अच्छी तरीके से सूख जाते हैं। साइड में ही आप देख सकते हैं ड्रम के अंदर ही ये जो ब्लू कलर का दिया हुआ है ये हमारा फिल्टर आएगा। इजी टू ओपन, इजी ओपन करके आप इसको इजी क्लीन करके वॉश करके और इजीली दोनों साइड से इसको प्रेस करेंगे तो इजीली मशीन के अंदर फिट हो जाता है, लॉक हो जाता है। अब साइड में इसमें ही आप देख सकते हैं ये ऊपर की तरफ ये हमारा डिटर्जेंट डालने का होता है, यहाँ आप डिटर्जेंट डाल सकते हैं। और साइड में ही ड्रम के अंदर आप देखोगे तो ये जो टब है इधर साइड में आप देख सकते हैं ये हमारा सॉफ्टनर डालने का होता है, तो आप सॉफ्टनर यहाँ डाल सकते हैं, डिटर्जेंट यहाँ डाल सकते हैं। ये मशीन आपकी फुल ऑटोमेटिक के साथ में आएगी। और ये जो आप सारे प्रोग्राम देख रहे हैं इसमें आपका ऑन करना होगा और स्टार्ट करना होगा, ये सारे हमारे वॉशिंग प्रोग्राम आ जाएंगे, प्रोग्राम 1 प्रोग्राम 2। इसमें हमें क्या नॉर्मल में जैसे हमारे मिक्स कपड़े हो गए, जेंटल में आ जाएंगे वूलन साड़ी, तो ये सारे प्रोग्राम हमारे अलग अलग दिए हुए हैं, आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। अब कुछ लोग कहते हैं जैसे मुझे इसमें कंबल वगैरह वॉश करना, तो आप देख सकते हैं 7 kg का ड्रम है, स्पेस काफ़ी अच्छा है, इससे आप इसमें कंबल भी वॉश कर सकते हैं। तो कंबल आपको वॉश करने के लिए जो स्ट्रॉन्ग मोड आप देख रहे हैं स्ट्रॉन्ग जीन्स वाला, इसी मोड पर आप डाल के कंबल को वॉश कर सकते हैं। प्लस ये सारे प्रोग्राम आ जाएंगे इसमें। अगर आप मैनुअल यूज़ करना चाहते हैं, आप चाहते हैं ओनली अपने अकॉर्डिंग, तो इसमें टाइमिंग भी आपकी दी हुई है 3 मिनट से लेके इसमें 25 मिनट का वॉशिंग टाइमिंग दी हुई है, आप इसको देख सकते हैं 3 से 25 मिनट की। आप चाहते हैं कि कपड़ों में स्मेल आ रही है, हल्का नॉर्मल गंदा है, तो आप अपने अकॉर्डिंग भी इसको टाइमिंग सेट कर सकते हैं। प्लस वाटर लेवल आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, 1 2 3 4 5 6 तक दिया हुआ है। और ये आपको कपड़े कितनी बार खंगालने रिंस का ऑप्शन दिया 1 2 3। प्लस स्पिन कितने बार आपको मतलब करना है, लो मीडियम हाई पे आपको कैसे करना है वो आप सेट कर सकते हैं, लो और हाई पे इसको सेट कर सकते हैं। बाकी ऊपर आप जो देख रहे हो सॉक, वॉश, रिंस एंड स्पिन, जब भी ये प्रोग्राम रन करेगा तो यहाँ लाइट इंडिकेट करेगी आपको, इससे आपको पता लग जाएगा। सबसे बढ़िया फीचर जो उसमें दिया हुआ डिले ऑप्शन दिया हुआ। डिले ऑप्शन का बेनिफिट क्या होता है, सपोज कीजिए सुबह 4 बजे पानी आता है आपके घर में, तो कोई सुबह 4 बजे उठ के कपड़ा नहीं धोना चाहेगा, तो डिले मोड पे आप इसको प्रेस करके इसमें घंटों के हिसाब से टाइम सेट होता है। सुबह 4 बजे जैसे पानी आ रहा तो आप इसको 4 घंटे के हिसाब से 12 से 4 के बीच में इसको टाइम सेट कर सकते हैं। तो मशीन क्या होगी, कपड़े और डिटर्जेंट आपको डाल देना है, डिटर्जेंट और कपड़े आपको इसमें डाल देने हैं, वो मशीन ऑटोमेटिक उसी टाइम स्टार्ट हो जाएगी जिससे आपके कपड़े वॉश हो जाएंगे, आपको दोबारा करना नहीं पड़ेगा। प्लस इसमें स्मार्ट डायग्नोस्टिक फीचर दिया हुआ है, मशीन में कुछ भी प्रॉब्लम होगी
तो आपको एलजी के कस्टमर केयर पर कॉल करके बटन को दबा के फ़ोन को यहाँ पे लगाना है। इसमें से बीप की आवाज़ निकलेगी। उनको कस्टमर केयर को पता लग जाएगा, उनके पास डिकोडर लगा कि मशीन में क्या प्रॉब्लम है। इनकेस अगर छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम होगी, पैनल की प्रॉब्लम होगी, तो आपको फ़ोन पे ही बता देंगे। अगर कोई मेजर प्रॉब्लम होगी, जैसे कोई पार्ट वगैरह ख़राब है, तो वो जो इंजीनियर होगा उनको पता लग जाएगा मशीन में ये पार्ट ख़राब है, वो इंजीनियर पार्ट लेके आएगा। अगर ये मैं अदर ब्रांड की बात करता हूँ तो ये फीचर हर एक ब्रांड में नहीं मिलेगा, ये ओनली एलजी में ही मिलेगा। तो इसमें क्या आपकी टाइम सेविंग हो रही है, मल्टी विजिट से आप इसमें बच रहे हैं। एक्स्ट्रा इसमें कॉस्ट आपको तो नहीं पे करना पड़ेगा। तो ये मशीन काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छे रिव्यू है, कोई कंप्लेन नहीं मशीन की। तो मैं चाहूँगा अगर आप फुल ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन देख रहे हैं तो आप 7 kg के अंदर जा सकते हैं इस मॉडल। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा इसको और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं वीडियो आपको कैसे लगी है। किसी और चीज़ की आपको वीडियो चाहिए होगी, किसी और मॉडल की, किसी और ब्रांड की, तो आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं वीडियो में। प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।